चारों तरफ पानी। ये जो तुलसी का गरवा है, जहाँ हम लोग बैठते हैं, ये देखो, ये पूरी नदी, ये वो दरवाज़ा है, अगर याद होगा तो, जो पीछे जाने के लिए दरवाज़ा है, नदी के साइड जाने के लिए। ये अपना बैठे हैं, फ़ोन पर बात कर रहे हैं, किसी को बारिश की सूचना दे रहे हैं।